नमस्कार मित्रों, मैं अर्पा मदान अनंत एंटरप्राइजेस से। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि खराटे आने से हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ते हैं। अब इसका कारण समझते हैं कि खराटे तभी आते हैं जब आपके गले में श्वास की नली में कोई रुकावट होती है। वो श्वास की नली में रुकावट होने से आपके दो स्ट्रेस हार्मोन बढ़ जाते हैं, जिसको कोर्टिसोन और एड्रेनलिन कहते हैं, जिनकी वजह से हार्ट अटैक आता है। तो ये मेरा उत्तर, हार्ट फेलियर क्यों होता है खराटे की वजह से, अब आप समझ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के लिए। थैंक यू।